So today we are starting with the third aspect of rural development, which is agricultural diversification. So far we have discussed two dimensions of rural development, which were rural credit and agricultural marketing. If we look into the problems of rural areas, these two problems, that of credit and marketing of agricultural goods, has been with us since, you know, independence. And even though the change of leadership was there, we got independence, but our leaders could not free us from the chains of both of these problems, which are rural credit, agricultural marketing. So these issues have been lingering since independence, you know, and so far, even though government has taken various steps, but we cannot, you know, proudly say that, yes, we have completely solved these problems. Rural credit and agricultural marketing. Coming to the third aspect of rural development, relating to rural areas, certain new issues have also emerged. अभी हमने पुराने सॉल्व नहीं किए, कुछ नए चैलेंजेस हमारे आगे आके खड़े हो गए. दीज टू आर एग्रीकल्चरल डाइवर्सिफिकेशन एंड ऑर्गेनिक फार्मिंग. सो टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट एग्रीकल्चरल डाइवर्सिफिकेशन. क्या मतलब है डाइवर्सिफिकेशन का? डाइवर्सिफिकेशन का मतलब होता है डाइवर्सिफाई करना, वैरायटी इंट्रोड्यूस करना. सो एग्रीकल्चर में वैरायटी का मतलब क्या है और क्यों हम इसके ऊपर फोकस कर रहे हैं? बेटे एग्रीकल्चर जो है ना, जो लोग एग्रीकल्चर के ऊपर डिपेंडेंट हैं, दे आर फेसिंग अ ह्यूज अमाउंट ऑफ रिस्क. हमें पता है इन एग्रीकल्चरल सेक्टर, इफ वी डिपेंड एक्सक्लूसिवली ऑन फार्मिंग, देयर इज अ लॉट ऑफ रिस्क इन्वॉल्व. Say I am a farmer, I am producing wheat. So how much wheat I will be able to produce, that exclusively depends upon the nature. If nature is favorable, good rainfall, good harvest, right? Bad rainfall, bad harvest. So let us see the situation, worst possible situation. Barish nahi padi, crop nahi ho pai, kam ho pai, या बारिश ज्यादा पड़ गई, फ्लड्स आ गए, सारी क्रॉप डिस्ट्रॉय हो गई. आई हैड वन सोर्स ऑफ इनकम, दैट इज गॉन नाउ. ठीक है, सो सी द रिस्क आई एम टेकिंग बाय डिपेंडिंग अपॉन जस्ट द प्रोडक्शन ऑफ वन कमोडिटी. इज देयर एनी नीड टू रिड्यूस दिस रिस्क? बिकॉज आई एम नॉट द ओनली फार्मर हु इज फेसिंग दिस रिस्क. एवरी फार्मर, everyone who is engaged in agricultural sector is facing same amount of risk. There is a greater risk in depending exclusively on single crop. ठीक है, तो अगर आप livelihood के लिए सिर्फ एक ही crop के ऊपर depend करते हो, you are facing a huge amount of risk. ठीक है, so diversify करना towards new areas, it is very very important. Not only to reduce the risk, but also we need to provide livelihood options to our farmers. देखो अब क्या हो रहा है, धीरे धीरे कुछ चीजों की डिमांड कम होती जा रही है, तो अगर फार्मर उसी के ऊपर डिपेंड कर रहा है तो उसकी भी वो खत्म हो जाएगी डिमांड. वो अपना लाइवलीहुड कैसे अर्न, मैं एक क्रॉप ग्रो कर रही हूं, उस क्रॉप की अब डिमांड नहीं हो रही है. ठीक है, जैसे बाजरा, earlier it used to be, you know, staple crops for people in especially Rajasthan areas. Lekin aaj bajra log kam khate hain. So if I am growing bajra, aur bajra ki ab demand nahi hai,
तो मैं लाइवलीहुड कहां से करूंगी? आई नीड अ सस्टेनेबल लाइवलीहुड. यस, तो अगर हम एग्रीकल्चरल सेक्टर को डाइवर्सिफाई करते हैं, उससे हमें दो बेनिफिट्स होते हैं. वन, अवर रिस्क गेट्स रिड्यूस्ड. सेकंड, वी गेट सस्टेनेबल लाइवलीहुड ऑप्शंस. ठीक है, सो व्हाट एग्जैक्टली इज डाइवर्सिफिकेशन बेटे? डाइवर्सिफाई, एग्रीकल्चरल डाइवर्सिफिकेशन, इट इम्प्लाइज बेसिकली टू टाइप्स ऑफ it implies two things. Number one, change in the cropping pattern. Just wait. Okay. So it has two aspects. First one is change in the cropping pattern. Cropping pattern samajhte ho? Kya hota hai? Earlier farmers used to depend upon single crop. Now he is depending upon multiple cropping pattern. Earlier, farmer used to be dependent only on the production of food crops. Now he is depending on non-food crops also. ठीक है? So Gaurav, आप इधर आ जाओ. Come here. अब आपको मैं बाहर ही निकालूंगी बेटे. ठीक है? So second aspect is shift of workforce. हमारा जितना भी एग्रीकल्चर में वर्क फोर्स है वो डिपेंडेंट है फार्मिंग के ऊपर. वी वॉन्ट टू शिफ्ट दिस वर्क फोर्स फ्रॉम एग्रीकल्चर और फार्मिंग टू अलाइड एक्टिविटीज लाइक लाइव स्टॉक, पोल्ट्री फार्मिंग, ठीक है, फिशरीज और अदर नॉन फार्मिंग और नॉन एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज. हमारा बेटे जब हमारे माइंड में आता है ना फार्मिंग, तो हमारे दिमाग में एक इमेज आती है किसान, किसान जो खेती बाड़ी कर रहा है. ठीक है, हमारे लिए वही एक यू नो लाइवलीहुड ऑप्शन है फॉर दी वर्क फोर्स लिविंग इन द एग्रीकल्चरल सेक्टर. लेकिन अब हम चाहते हैं उसको शिफ्ट करना. हम कह रहे हैं कि हमारे रूरल एरियाज में सिर्फ खेती बाड़ी ही एक ऑप्शन नहीं है. फार्मर लाइव स्टॉक रख सकता है, यानी कैटल, गोट्स, ठीक है, उनका पालन पोषण करके और उनकी ब्रीडिंग करके आगे उनके प्रोडक्ट्स को बेच के लाइवलीहुड अर्न कर सकता है. ठीक है, देन वो फिशरीज, फिश कल्चर कर सकता है. पता है आपको पीसी कल्चर, ग्रोइंग ऑफ फिश, आर्टिफिशियली फिश को ग्रो करना पॉन्ड्स में. ठीक है, सिमिलरली पोल्ट्री फार्मिंग वो कर सकता है जिसको हम हिंदी में मुर्गी पालन कहते हैं. ठीक है, उससे भी वो अपना लाइवलीहुड अर्न करता है. ठीक है, सो देयर आर टू एस्पेक्ट्स ऑफ डाइवर्सिफिकेशन. वन इज चेंज इन क्रॉपिंग पैटर्न एंड अदर इज शिफ्ट ऑफ वर्कफोर्स फ्रॉम एग्रीकल्चरल एरियाज टू अलाइड एक्टिविटीज. क्यों करते हैं ये भी हमने कर दिया. और मोर ओवर एग्रीकल्चर ऑलरेडी ओवर क्राउडेड है. देर इज अ ग्रेट प्रेशर ऑफ पॉपुलेशन ऑन लैंड इन केस ऑफ एग्रीकल्चरल सेक्टर. यानी एग्रीकल्चरल सेक्टर में एक हेक्टेयर से 10 लोग अपना लाइवलीहुड अर्न कर रहे हैं. तो इसको कहते हैं ओवर क्राउडिंग, या इसको कहते हैं प्रेशर ऑफ पॉपुलेशन ऑन लैंड. ठीक है, सो उनके लिए उसको कैसे रिड्यूस करना है? देयर इज नीड टू फाइंड अल्टरनेटिव एम्प्लॉयमेंट ऑप्शंस. तो इन अल्टरनेटिव एम्प्लॉयमेंट ऑप्शंस को ढूंढना, लोगों को उनकी तरफ डाइवर्ट करना इज एग्रीकल्चरल डाइवर्सिफिकेशन. तो कौन कौन से सेगमेंट्स हैं? नंबर वन इज एग्रो प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज. You know what are agro processing industry? ये वो इंडस्ट्री होती है बेटे जिनका रॉ मटेरियल एग्रीकल्चर सेक्टर से आता है. ठीक है, जैसे कि शुगर केन इंडस्ट्री, शुगर केन, शुगर इंडस्ट्री. शुगर केन का रॉ मटेरियल कहां से आता है? What is the raw material of sugar industry? Sugar cane, which comes from agricultural sector. ठीक है, तो वो इंडस्ट्री जो शुगर प्रोड्यूस कर रही है, that is an agro processing industry.
जिनका रॉ मटेरियल कहाँ से आता है? एग्रीकल्चर सेक्टर से. नेक्स्ट वन इज फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री. बेटे इवन दो फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री का भी रॉ मटेरियल एग्रीकल्चर से आ रहा है, लेकिन इसमें अलग तरह की प्रोसेसिंग इन्वॉल्व है, वैल्यू एडिशन इन्वॉल्व है. फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री में जैम मेकिंग इंडस्ट्री, सॉस मेकिंग इंडस्ट्री, ठीक है, जूस मेकिंग इंडस्ट्री, ये सब आप अवेयर हैं इन चीजों के. नाउ इट हैज बीन एनलार्ज्ड. फ्रोजन फूड आप खाते हो, आलू टिक्की फ्रोजन, फ्रेंच फ्राइज खाते हो, ठीक है. हाउ इट इज मेड, आप जो घर में फ्रेंच फ्राइज पोटैटोस कट करके खाते हो और दूसरा आप फ्रोजन फ्रेंच फ्राइज लेके आते हो उनको फ्राई करके खाते हो, दे आर नॉट सेम. जो आप लेके आते हो फ्रोजन लेके आते हो ना, उसके जो फ्रेंच फ्राइज हैं वो पोटैटोस कट करके उसके स्लाइसेस नहीं फ्रीज किए हुए. फर्स्टली पोटैटो इज कन्वर्टेड इनटू पाउडर फॉर्म, उसको ड्राई पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट किया जाता है, फिर उसके प्रोडक्ट्स बनाए जाते हैं. जितने भी आप फ्रोजन घर में लेके आते हो, स्माइलीज खाते हो या फ्रेंच फ्राइज या टिक्की खाते हो, ठीक है, उनका कॉन्सेप्ट ये है. जिस तरह से मिल्क का मिल्क पाउडर नहीं बनता, पता है, उसी तरह से बेटे हर चीज को हम पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं. सो ऐसी इंडस्ट्री जो कि पोटैटो को पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट करती है या पोटैटो को फ्रोजन में कन्वर्ट करती है, वो कौन सी हो गई? फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री. सिमिलरली आजकल आप पैकेट्स ले आते हो, साग बना हुआ मिल जाता है आपको, पालक पनीर, क्योंकि इंडिया में क्लाइमेट ऐसा है इतना सूटेबल नहीं है, और फॉरेन कंट्रीज में ये कंसेप्ट बहुत ही पुराना है. दो रीजन है उसके कि इंडिया में लेट क्यों आया, एक और वहां वाली कंट्रीज में, एक तो टेक्नोलॉजी ऑफ कोर्स, ठीक है, सेकंड क्लाइमेट, वहां का क्लाइमेट कंड्यूसिव होता है, यहाँ पे बहुत ज्यादा गर्मी होती है और चीजें खराब हो जाती हैं, और तीसरा वहां के लोग बिजी बहुत ज्यादा है, सो दे डू नॉट हैव सो मच ऑफ टाइम टू फर्स्टली कट दी वेजीज, बॉइल दी वेजीज, देन स्टीम देम और डू समथिंग एल्स. बट इंडिया में क्योंकि अब वर्किंग वुमेन का भी कॉन्सेप्ट ज्यादा बढ़ रहा है और हर घर में रेफ्रिजरेटर है, और इसीलिए ये अब कॉन्सेप्ट इंडिया में भी आना शुरू हो गया है. तो ये किसके अंडर आता है? फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री. देन देयर इज लेदर इंडस्ट्री. लेदर इंडस्ट्री जहां पे एनिमल्स की स्किन्स, हाइड्स को यूज करके प्रोडक्ट्स, शूज बनाए जाते हैं, बैग्स बनाए जाते हैं, बेल्ट्स बनाई जाती हैं, जैकेट्स बनाई जाती हैं, ठीक है, तो इधर भी लोग अपने आप को इम्प्लॉय कर सकते हैं. देन टूरिज्म. अगेन टूरिज्म डज नॉट इन्वॉल्व एनी काइंड ऑफ गुड. इन टूरिज्म विलेज पीपल, रूरल एरिया पीपल, दे आर नॉट सेलिंग एनी काइंड ऑफ प्रोडक्ट, दे आर नॉट इन्वॉल्व इन मेकिंग ऑफ प्रोडक्ट, रादर दे आर सेलिंग द सर्विस, ठीक है. सो पीपल ऑलवेज दे वॉन्ट एन आउटिंग. इंडिया में अब काफी कल्चर टूरिज्म का बढ़ गया है, तो पीपल तो वेट फॉर हॉलीडेज टू कम एंड गो आउट ऑफ देयर सिटीज, है ना, अपने टाउन में से बाहर निकलना चाहते हैं. अब वो टाइम नहीं रहा कि लोग काम में लगे रहते हैं और अगर छुट्टी हो तो सो के बिता देते हैं. दैट टाइम हैज गॉन बिकॉज सो वाई वी हैव इनकरेज्ड टूरिज्म. हमने लोगों को अट्रैक्ट किया है, हमने उनको फैसिलिटीज प्रोवाइड की हैं, ठीक है, तो इसीलिए टूरिज्म प्रमोट हुआ है, और टूरिज्म प्रमोट करने के बाद एम्प्लॉयमेंट बहुत ज्यादा जनरेट हुई. आप किसी भी टूरिस्ट एरिया में चले जाओ बेटे, आपको वहां पे लोग छोटे छोटे कामों में इंगेज लगेंगे. पीपल हैव फाउंड ऑक्यूपेशन फॉर देमसेल्व्स. समबडी वुड बी सेलिंग समथिंग हैंडमेड इन अ कार्ट, कुछ भी, कोई भी चीज, क्योंकि टूरिस्ट एरिया में आपको जब आप घर से बाहर जाते हो आपने बाहर का भी खाना होता है, तो ईटेबल जॉइंट्स वगैरह वो भी खुल जाते हैं, एंड लॉट्स ऑफ थिंग्स आर देयर, है ना. आपका एक तो उससे स्टे वहां पे कंफर्टेबल हो जाता है और वो अपना लाइवलीहुड अर्न करते हैं, ठीक है. सो प्रमोशन ऑफ ऑल दीज थिंग्स हैव बीन देयर. सो इन सेक्टर्स में ऐसा कहा गया है पोटेंशियल तो है, बट लैक इंफ्रास्ट्रक्चर,
एंड अदर सपोर्ट विच इंक्लूड ट्रेडिशनल होम बेस्ड इंडस्ट्रीज. ओके, सो मेजॉरिटी ऑफ रूरल वुमेन एंड एम्प्लॉयमेंट इन एग्रीकल्चर वाइल मेन जनरली लुक फॉर नॉन फार्म. सो नाउ वी विल बी डिस्कसिंग द डिफरेंट ऑल्टरनेटिव ऑप्शंस अवेलेबल. फर्स्ट वन इज एनिमल हस्बेंड्री. सो इन इंडिया फार्मिंग कम्युनिटी यूजेस मिक्स्ड क्रॉप लाइफ स्टॉक फार्मिंग सिस्टम. इंडिया में जो फार्मिंग कम्युनिटी है वो मिक्स्ड क्रॉप लाइफ स्टॉक फार्मिंग सिस्टम अडॉप्ट करती है, यूज करती है. कैटल, गोट्स, फाउल, दीज आर दी वाइल्डली हेल्ड स्पीशीज. हर फार्मिंग फैमिलीज के पास जो कि एनिमल्स पालते हैं उनके पास मिक्स्ड स्पीशीज होती हैं. मेन कैटल, गोट्स एंड फाउल. सो लाइव स्टॉक प्रोडक्शन प्रोवाइड्स इंक्रीज्ड स्टेबिलिटी इन इनकम. इससे आपकी इनकम स्टेबल होती है. बारिश आई ना आई इसका इससे कोई लेना देना नहीं है. ठीक है, यू कैन सेल ऑफ द मिल्क ऑफ योर एनिमल्स एंड देयर बाय अर्न योर लाइवलीहुड. सो फूड सिक्योरिटी इज देयर. ट्रांसपोर्टेशन, आप उसको एज अ मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट भी यूज कर लेते हो. फ्यूल एंड न्यूट्रिशन फॉर द फैमिली विदाउट डिसरप्टिंग अदर फूड प्रोड्यूसिंग एक्टिविटी. काउ डंग इज ऑल्सो यूज एज अ फ्यूल, यू मस्ट बी अवेयर ऑफ दिस. ठीक है, काउ डंग को एज, क्योंकि गांव में एलपीजी नहीं होता और अगर होता भी है तो उनको बहुत एक्सपेंसिव लगता है उसको यूज करना. सो वॉट डू दे डू, दे डू नॉट गो बाय फ्यूल फ्रॉम द मार्केट, रादर दे यूज काउ डंग वेस्ट, एनिमल वेस्ट, जो उन्होंने एनिमल्स पाले हुए उसका जो वेस्ट है दैट इज यूज एज अ फ्यूल. सो सच आर दी बेनिफिट्स. So today, livestock sector provides alternate livelihood option to over, underline कर लो बेटे, 70 million small and marginal farmers, including landless laborers. Livestock production कितनों को आज occupation दे रहा है? 70 million small and marginal farmers. A significant number of women are also employed in this. तो आपको एक चार्ट दिया हुआ है बेटे, इस तरह के क्वेश्चंस भी आ सकते हैं. पाई चार्ट, बार चार्ट, ग्राफ. आपको इस बारी जो आपका सैंपल पेपर सीबीएसई का आया है उसमें ग्राफ बेस्ड क्वेश्चन है पॉवर्टी का. डिफरेंट स्टेट्स में पॉवर्टी रेशियो बताइए और उसके बेसिस पर क्वेश्चन पूछा हुआ है. तो ये पाई डायग्राम है. तो फ्रॉम दिस यू कैन सी majority of farming segment is involved in poultry farming, right? 61%. Cattle and buffaloes comprises 22%. Sheep and goat 16% and pigs 1%. ठीक है, so majority किसमें engaged है? Poultry farm. So India had about 303 million cattle, including 110 million buffaloes in 2019. और अगर हम डेयरी फार्मिंग की बेटे बात करें तो लास्ट थ्री डेकेड्स में इंडियन डेयरी सेक्टर जो है इसकी परफॉर्मेंस बहुत ही बढ़िया रही है. इसका क्रेडिट हम कोऑपरेटिव सोसाइटीज को भी देते हैं, जो कि गुजरात में अमूल और दिल्ली में मदर डेयरी और पंजाब में वेरका. ठीक है, सो मिल्क प्रोडक्शन हैज इंक्रीज्ड अबाउट 10 times. फिगर आई डोंट एक्सपेक्ट कि आप इतनी याद करो, 303 मिलियन पर एक बार पढ़नी जरूर है, माइंड में रहनी चाहिए. ठीक है, कितने टाइम्स प्रोडक्शन बढ़ी है मिल्क की? 10 times 1951 से लेके. ओके, दिस हैज बीन एट्रीब्यूटेड मेनली टू द सक्सेसफुल इम्प्लीमेंटेशन ऑफ ऑपरेशन फ्लड. अंडरलाइन करो बेटे, वेरी इंपॉर्टेंट फॉर एमसीक्यूज, ऑपरेशन फ्लड. एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है, स्टेटमेंट दे सकते हैं, मिल्क प्रोडक्शन इन इंडिया हैज इंक्रीज्ड बाय अबाउट 10 times. दिस कैन बी एट्रीब्यूटेड टू द सक्सेसफुल ऑपरेशन ऑफ ए ग्रीन रेवोल्यूशन, बी वाइट रेवोल्यूशन,
सी गोल्डन रेवोल्यूशन, डी ऑपरेशन फ्लड. इट इज ऑपरेशन फ्लड. दूसरी तरह का क्वेश्चन, व्हाट इज ऑपरेशन फ्लड, तो चार आंसर्स दिए हो सकते हैं. सो राइट आंसर लेट अस सी. इट इज अ सिस्टम वेयर बाय ऑल द फार्मर्स कैन पूल देयर मिल्क प्रोड्यूस्ड अकॉर्डिंग टू डिफरेंट ग्रेडिंग, प्रोसेस्ड एंड मार्केटेड टू अर्बन सेंटर्स थ्रू कोऑपरेटिव्स. तो वही सिस्टम है बेटे, ये कोऑपरेटिव मार्केटिंग का सिस्टम है. फार्मर्स मिल्क लेके आते हैं अपने एनिमल्स का, वो कलेक्ट किया जाता है, पूल किया जाता है, लेकिन ग्रेडिंग के हिसाब से. आपने अगर पैकेट वाला मिल्क कंज्यूम करते हैं आपके घर में, तो आपको पता होगा कि पैकेट अलग अलग कलर्स के होते हैं, येलो, ग्रीन, ब्लू, ठीक है. रीजन क्या है वो, हाउ डू दे वेरी, दे वेरी इन फैट कंटेंट. तो ये इनकी प्रोसेसिंग है. कम फैट कंटेंट वाला अलग तरह से पूल किया जाएगा, ज्यादा फैट कंटेंट वाला जिसमें से क्रीम नहीं सेपरेट की गई है, दैट इज कलेक्टेड इन अ डिफरेंट कंटेनर, ठीक है. तो पूलिंग होती है और उसकी पैकेजिंग होती है, फिर उसको अर्बन एरियाज में बेच दिया जाता है. इस तरह से फार्मर इज एश्योर्ड ऑफ अ फेयर प्राइस. फार्मर को पता है कि हर दिन मेरे मिल्क की इतनी प्रोडक्शन होती है और मुझे इतना प्राइस मिलना है, उसके अकॉर्डिंग वो अपना एक्सपेंडिचर फिक्स कर लेता है. जब आपको पता हो आपकी श्योर्ड इनकम है, तो आप उसके अकॉर्डिंग अपना घर चला सकते हो और रात को चैन की नींद सो सकते हो कि कल को मेरे को ऐसा नहीं है कि कल को मेरी कोई इनकम होगी कि नहीं होगी. दे आर इवन बेटर ऑफ देन सर्टन बिजनेसमैन, यू नो, शॉपकीपर है, उसको पता नहीं कल मेरी दुकान पे कोई कस्टमर आएगा कि नहीं आएगा. तो अगर उसको किसी चीज के लिए पैसा कमाना है, ही विल बी हैविंग स्लीपलेस नाइट्स. Whereas farmer is assured कि कल मैंने जाना है, मैंने अमूल के चिलिंग सेंटर में इतने मिल्क पूल करना है और मुझे इतने पैसे उसके मिल जाने. So risk जो है वो eliminate हो गया. So गुजरात मैंने already आपको बता दिया, cooperative society. काफी और states ने भी इसको emulate किया है, यानी इसको देख के same steps पे चले हैं. मध्य प्रदेश, यूपी, आंध्र प्रदेश, पंजाब, राजस्थान आर दी मेजर मिल्क प्रोड्यूसिंग स्टेट्स. ये मिल्क प्रोड्यूसिंग स्टेट्स हैं. कौन कौन सी? पंजाब, राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र. इसके अलावा बेटे मीट, वूल, शीप से वूल मिलती है, ठीक है, मीट, ये बेच के भी वो लोग अपनी इनकम सप्लीमेंट कर लेते हैं. ओके, सेकंड है बेटे फिशरीज. फिशिंग कम्युनिटी, इसको भी अंडरलाइन करो, रिगार्ड्स दी वाटर बॉडी एज दी मदर और प्रोवाइडर. नेचुरली जो फिशरमैन है वो अपनी लाइवलीहुड किससे अर्न करते हैं? फिश बेच के. फिश कहाँ पे रहती है? पानी में रहती है, तो उनके लिए पानी जो है वो मदर है या प्रोवाइडर है. वाटर बॉडीज कौन कौन सी होती हैं? सी, ओशन, रिवर्स, लेक्स, नेचुरल एक्वेटिक पॉन्ड, स्ट्रीम्स एटसेट्रा, ठीक है. इन इंडिया आफ्टर प्रोग्रेसिव इंक्रीज इन बजटरी एलोकेशन एंड इंट्रोडक्शन ऑफ न्यू टेक्नोलॉजी इन फिशरीज एंड एक्वाकल्चर, द डेवलपमेंट ऑफ फिशरी हैज कम अ लॉन्ग वे. गवर्नमेंट ने फिशिंग के ऊपर काफी ज्यादा एक्सपेंडिचर किया है और इसमें नई टेक्नोलॉजी भी आई है, ठीक है. जब फिशरमैन फिश कैच करने जाते हैं तो नाउ दे आर मेकिंग यूज ऑफ न्यू टेक्नोलॉजी, राइट. सो एज अ रिजल्ट इट हैज कम अ लॉन्ग वे इन इंडिया, यानी इंडिया में फिश प्रोडक्शन काफी ज्यादा बढ़ गई है. प्रेजेंटली फिश प्रोडक्शन फ्रॉम इनलैंड सोर्सेज, पता है आपको इनलैंड सोर्सेज? इनलैंड सोर्सेज पॉन्ड, रिवर्स, लेक्स, ठीक है. तो कंट्री के अंदर अंदर जितने भी सोर्सेज हैं, दे कंट्रीब्यूट 65%
of total fish production and balance 35% comes from marine sector, that is seas and oceans. टोटल फिश प्रोडक्शन ये लर्न करना पड़ेगा बेटे. टोटल फिश प्रोडक्शन 0.9% ऑफ जीडीपी, 0.9% ऑफ जीडीपी इन इंडिया, वेस्ट बंगाल. ये सारे अब देखो कोस्टल एरियाज हैं. कैसे लर्न करना है फिश प्रोडक्शन के? कोस्टल एरियाज, वेस्ट बंगाल, आंध्र प्रदेश, केरला, गुजरात, महाराष्ट्र एंड तमिलनाडु, दीज आर द मेजर फिश प्रोड्यूसिंग स्टेट्स. लेकिन आज भी जो फिशिंग फैमिलीज हैं, मोस्ट ऑफ देम आर क्वाइट पुअर, दे हैव लो पर कैपिटा इनकम, एब्सेंस ऑफ मोबिलिटी टू अदर सेक्टर्स, high rate of illiteracy and indebtedness are some of the problems which are being faced by fishing community. 60% women jo hai, jitna hamara workforce export marketing mein involved hai, unme 60% women hai. Women फिश कैच नहीं करती सीज में जाके, बट मार्केटिंग करती है उसकी. ठीक है, 40% ऑफ इंटरनल मार्केटिंग में विमेन है, 60% एक्सपोर्ट में और 40% इंटरनल मार्केटिंग में विमेन एंगेज. सो हाउ टू इंप्रूव दिस फिशिंग ऑक्यूपेशन इन इंडिया? क्रेडिट फैसिलिटीज गवर्नमेंट को इंप्रूव करनी चाहिए, कोऑपरेटिव सोसाइटी से सेल्फ हेल्प ग्रुप फिशर वुमेन को फॉर्म करने चाहिए. ठीक है, नेक्स्ट बेटे हॉर्टिकल्चर. हॉर्टिकल्चर क्या होता है? एनीवन? फ्रूट्स, वेजिटेबल, फ्लावर्स, ऐसी क्रॉप्स, ये बहुत शॉर्ट टाइम में मैच्योर हो जाती है, इनका जेस्टेशन लैग बहुत कम है. तो आज आपने लेटर से कोई वेजिटेबल ग्रो की, उसका 8-10 दिनों में आपको रिजल्ट आना शुरू हो जाता है. सो यू कैन सेल इट ऑफ एंड अर्न मनी, यू डोंट नीड टू वेट फॉर मंथ्स फॉर द क्रॉप टू मैच्योर एंड देन टू अर्न मनी. सो दैट्स व्हाई हॉर्टिकल्चर हैज ऑल्सो इमर्ज्ड एज एन अदर इंपॉर्टेंट सेगमेंट. सो इंडिया की सॉइल कंडीशंस अच्छी हैं, हमारा क्लाइमेट सूटेबल है इन डाइवर्स हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स को ग्रो करने के लिए. फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, ट्यूबर क्रॉप्स, फ्लावर्स, इवन मेडिसिनल एंड एरोमेटिक प्लांट्स. मेडिसिनल, अब जैसे देखो एलोवेरा है, सो हर चीज में एलोवेरा है. आप स्किन की प्रॉब्लम ले लो, आप हेयर की प्रॉब्लम ले लो, प्रमोट किया है या सच में है वी डोंट नो, बट इफ यू ग्रो दिस सो यू हैव यू नो रेडी मार्केट फॉर दिस. हर कंपनी आज एलोवेरा बेस्ड प्रोडक्ट निकाल रही है, तो अगर आप एलोवेरा ग्रो करते हो यू हैव अ रेडी मार्केट फॉर दिस. ठीक है, इसी तरह एरोमेटिक प्लांट्स, ऐसे प्लांट्स जो फ्रेग्रेंस ऑयल, आजकल एरोमाथेरेपी की जाती है ना, डिफरेंट फ्रेग्रेंस से आपकी डिफरेंट प्रॉब्लम सॉल्व की जाती है, तो ये एरोमा को ऑयल में मिक्स किया जाता है. तो एरोमेटिक कहाँ से आता है? एरोमा प्लांट्स होते हैं उसके. ठीक है, स्पाइसेस ये भी हॉर्टिकल्चर में आती है, प्लांटेशन क्रॉप्स. ठीक है, सो दे प्ले अ वाइटल रोल इन प्रोवाइडिंग फूड एंड न्यूट्रिशन बिसाइड्स एड्रेसिंग एम्प्लॉयमेंट कंसर्न्स. 1/3 एग्रीकल्चरल आउटपुट का 1/3 हिस्सा और 6% ऑफ जीडीपी हॉर्टिकल्चर से आता है. फिशरी से 0.9% आता था, हॉर्टिकल्चर से 6% ऑफ जीडीपी. दैट्स नॉट ए स्मॉल अमाउंट.